हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अमित भट्ट। मैं आपका स्वागत करता हूँ चैनल में जिसका नाम है बीस्टारिया। और आज हम बात करेंगे वायरलेस ब्लूटूथ की। और मैंने एक वीडियो पहले भी बनाया था, आपने देखा होगा। अगर आपने नहीं देखा है तो वो है नॉइस का X5, उसको जरूर देख लीजिए। वो थोड़ा सा प्रीमियम वायरलेस ब्लूटूथ में आता है। ये थोड़ा बजट फ्रेंडली है। तो अगर आपका थोड़ा सा बजट ज़्यादा है, मतलब कि वो 4000 का आ रहा है इस समय, मिल रहा है आपको अमेजोन फ्लिपकार्ट पे, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। वो ट्रूली वायरलेस है। और ये जो है ये सिर्फ वायरलेस है, यानी कि राइट और लेफ्ट से वायर के साथ कनेक्ट होते हैं और वायरलेसली मोबाइल से कनेक्ट होते हैं, और वो ट्रूली वायरलेस हैं। तो चलिए बात करते हैं इस वीडियो पे। ये है बोट्स के रॉक्स 255 इनका कोड है, मॉडल नंबर है। तो ये जो है ये बजट फ्रेंडली है। ये 1000 रुपये के आपको मिल जाते हैं। अगर आपकी किस्मत अच्छी है तो ये आपको 1000 रुपये तक मिल जाते हैं। वैसे ये जो मार्केट में इनका जो प्राइस है, जो अमेज़ोन पे फ़िलहाल मिलता है, वो है 1300 के आसपास का। तो अगर 1300 के आसपास आपको प्राइस दिख रहा है तो थोड़ा वेट कर लीजिए। लाइटिंग डील में ये आपको कभी ना कभी 1000 का मिल जाएगा, मतलब कि 999 का आपको ये मिल जाएगा। तो चलिए बात करते हैं इसकी अच्छाई और बुराई की। उससे पहले आप देख लीजिए इसका अनबॉक्सिंग। छोटा सा अनबॉक्सिंग है, क्विक अनबॉक्सिंग आपके लिए बनाया है मैंने, वो देखिए। जल्दी आइए, फिर मैं आपको बताता हूँ जो ये बोट के वायरलेस ब्लूटूथ हैं ये कैसे हैं। और मैं खुद अनबॉक्सिंग भी आपके सामने कर देते हैं कि इसके अंदर क्या क्या आपको मिलता है। तो बजट में ये एक अच्छे से हैंड फ्री मिल जाते हैं, तो जैसे हमको चाहिए होते हैं बजट में। ये देखिए रॉकर्स यहाँ लिखा है, वायरलेस ब्लूटूथ हेडसेट है, 255 इनका कोड है, मॉडल नंबर। और बस इसके बाहर यही लिखा हुआ है, ये ब्लूटूथ 4.1 पे चलते हैं। मैग्नेटिक लॉक है इसके अंदर, ऑडियो टेक्नोलॉजी है। ये वाटर प्रूफ तो नहीं है, लेकिन ये वाटर रेजिस्टेंट है, मतलब कि ये थोड़े बहुत पानी के छींटों से इसको बचा सकता है। यहाँ पर मिल जाता है इस तरीके का ब्लूटूथ। यस, तो ये रहा वो ब्लूटूथ। और साथ में है टेम्पलेट्स हैं, तो इसकी चार्जिंग डेटा है, टेबल है, और ये इसके मैनुअल है। ये इसकी वारंटी है, 1 ईयर की इसकी वारंटी है। और ये पैम्पलेट्स हैं। तो ये बाकी हैं, बाकी ये ईयर टिप्स हैं। इसमें 2 पेयर मिल जाते हैं एयर टिप्स के। तो और बाकी जो है इसके अंदर ये लगे हुए हैं। तो स्मॉल, मीडियम और लार्ज में इसका है, और इस तरीके से मिलता है। जो इसकी पैकिंग क्वालिटी है उससे मैं बोलूँगा कि थोड़ा सा काम करना चाहिए बोर्ड को। ये कुछ सही नहीं है, चीज़ें हटा देता हूँ कि आपका ध्यान में ना जाए। बाकी ये क्लीन है। इस तरीके से बोट के आपको मिल जाते हैं। यहाँ बोट की ब्रांडिंग, यहाँ पे ब्रांडिंग है। इसकी वजह से ये काफ़ी आपके ईयर पे फिट हो जाते हैं, जो कि आप सुबह जॉगिंग करते हुए या जिम के अंदर ये गिरे नहीं, कंफर्टेबल है कि कान में ये बिल्कुल आपकी ईयर पे फिक्स हो जाए बिल्कुल अच्छे से। और ये यहाँ पर इसका वॉल्यूम का है। मैंने जब इसको देखा था तो मुझे लगा था काफ़ी छोटा होगा, लेकिन ये हाथ में काफ़ी बल्कि सा यहाँ पे मुझे फील सा हो रहा है जो वॉल्यूम का है इसका। और साथ में यहाँ पे बोट की ब्रांडिंग है, और यहाँ पर इसकी बैटरी है। यस, तो यहाँ पर जहाँ ये वॉल्यूम का है कि यहाँ पर ही ये चार्जिंग का पोर्ट है इसका, यहाँ से ये चार्ज हो जाता है। तो इस तरीके का इसका कुछ है। ये प्लास्टिक का है पूरा। बिल्ड क्वालिटी मैं बोलूँगा इस प्राइस रेंज के हिसाब से ठीक है, इससे बेटर हो सकती थी। और जो इसके ये ईयरबड हैं ये काफ़ी सॉफ्ट हैं, कह सकते हैं सॉफ्ट है। हाँ जी, सॉफ्ट है काफ़ी, तो कंफर्टेबल है ये। बाकी ये थी इसकी अनबॉक्सिंग। तो क्विक अनबॉक्सिंग के बाद अब बात करते हैं जो ये वायरलेस ब्लूटूथ हैं ये कैसे हैं। इसके अंदर अच्छी चीज़ें ये हैं कि ये मैग्नेट के साथ में है, यानी कि आप इसको पहन के कैसे भी इसको रख सकते हैं। हाँ, ज़्यादा ना करना, थोड़ा सा ख़राब होने का चांसेस है, लेकिन हाँ ये कहीं गिरेंगे नहीं, क्योंकि ये आपके इस पे मैग्नेट के साथ में अटैच हो जाते हैं, तो प्रॉब्लम नहीं आएगी। दूसरी चीज़ ये है कि इसका जो ये आपसे ये डिज़ाइन देख रहे हैं, ये ईयर पे आपके एकदम फिट बैठ जाता है, जिसकी वजह से ये आपको ज़्यादा कम्फर्ट देता है। आप ये गिरेगा नहीं, तो ये आपको एक सपोर्ट देता है इसको। तो ये एक अच्छी चीज़ है। और बाकी ये देखिए किस तरीके से आपको लगता है पहनने के बाद। थोड़ा सा इसके जो ये वॉल्यूम के हैं ये बटन, ये थोड़ा सा मुझे थोड़ा बल्कि लगा है। पूरा जो यहाँ पे डिज़ाइन है ये इसका रीज़न क्या है पता नहीं। और साथ में जो इधर है ये बैटरी है, तो ठीक है, लेकिन पहना हुआ अच्छा लग रहा है, लेकिन हाथ में थोड़ा सा बल्कि लगता है। अब मैं इसको निकाल देता हूँ, क्योंकि ये जो पूरे एरिया का जो साउंड है उसको ब्लॉक कर देता है। आपको कोई बाहर की कोई वॉइस नहीं आएगी। तो ये आपको अच्छा है और कहीं बुरा भी है, क्योंकि अच्छा ये है कि आपको पूरा जो वॉइस है, जो साउंड आ रहा है वहाँ पे, वो आपको क्लियर सुनाई देगा। लेकिन आप बाहर से डिस्कनेक्ट हो जाते हैं, बाहर की दुनिया से। अगर आप कहीं स्पोर्ट्स पे हैं, मतलब आप कुछ खेल रहे हैं, आप सुन रहे हैं, अगर आसपास कुछ प्रॉब्लम होती है तो आपको कुछ इसमें सुनाई नहीं देने वाला, तो आपको वो ध्यान रखना पड़ेगा। तो एक फ़ायदा भी है, एक नुकसान भी है। तो आगे बात करते हैं इसका बेस की। इसका बेस कैसा? बेस इसका बेसिक है, और इस प्राइस रेंज के हिसाब से मैं कहूँगा अच्छा है।
लेकिन बेसिक है। अगर आपको आपके मोबाइल में इक्वलाइज़र है तो वो उससे उस ऐप के थ्रू आप इसको थोड़ा सा इसका बेस बढ़ा सकते हैं, तो वहाँ पे वो मैनेज हो जाता है, कोई दिक्कत वाली यहाँ पे बात नहीं आती है। बिल्ड क्वालिटी इसका पूरा प्लास्टिक है। थोड़ी सी ये वायर थोड़ी ज़्यादा पतली लगी मुझे, बाकी ये आगे कितने ड्यूरेबल है ये तो वक्त बताएगा, लेकिन फ़िलहाल थोड़ी वायर मुझे थिक लगी और उसके अलावा मुझे इसके बिल्ड क्वालिटी में कोई इशू नहीं लगा। तो चलिए बात करते हैं इसकी बैटरी की। जो इसकी बैटरी है ये 110 mAh की है। 1.5 घंटे इसको चार्ज होने पर लगता है और 4 से 5 घंटे का आपको ये बैकअप दे देती है। 4 से 5 घंटे आप कंटिन्यूस में सॉन्ग सुन सकते हैं, बात कर सकते हैं, तो उसमें कोई इशू नहीं है। बाकी इसकी अच्छी बात ये है कि ये फास्ट चार्जिंग के साथ में है, तो 10 मिनट के अंदर आपको 40 से 45 मिनट का जो टाइम मिल जाता है। आप सॉन्ग सुन सकते हैं, किसी से बात कर सकते हैं, तो 10 मिनट के अंदर आपको ये 40 मिनट के आसपास का बैकअप दे देता है, तो ये भी इसके अंदर अच्छी बात है। तो ये तो मेरा रहा छोटा सा रिव्यू। फाइनल रिव्यू अगर आप बोलेंगे तो वो भी मैं आपको दे दूंगा इसको काफ़ी टाइम यूज़ करके। ये मेरा अभी क्विक रिव्यू है, तो वो भी आप देख लेना। तो काफ़ी मुझे लगा इसके, काफ़ी मैंने देखा यूट्यूब पे काफ़ी डिमांड है इसके रिव्यू की, तो मुझे लगा कि मुझे लेना चाहिए और आपको बताना चाहिए कि ये वायरलेस ब्लूटूथ कैसा है। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है, ये रिव्यू पसंद आया है, ये अनबॉक्सिंग पसंद आई है, तो कर दीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब, दिखा दीजिए अपना प्यार, क्योंकि मैं हूँ आपका दोस्त एबिस टारिया।